Hey, hello, welcome to my channel सुकुमार बसुमतारी। देखो कंपनी में प्लास्टिक कंपनी कैसे कैसे काम करता है, कैसे कैसे मशीन चलाता है और मासी कैसे काम कर रहा है। ये देखो वो 450 रुपया मिलता है रोज। महीना में 14,000 14,500 हो जाता है, पूरा परिवार चल जाता है कि नहीं। ये आवे, ये आवे, हाँ अभी यूट्यूब में जाएगा, आपको देखेगा, दुनिया में पैसे लेगा आपको। ए मासी बहुत ताकत देके काम करता है मासी। सिंह बेल लगा रहा है, वो असम का आदमी है, वो खतरा आदमी है ये। थोड़ा हेलो हाय करो, ठीक है ना। ओके, बिंदास काम करते रहो। पूरा बॉडी बना रहा है, चासा बॉडी बना रहा है। बिंदास काम करते रहो अपना फायदा के लिए। ये वो असम का है, असम का बंदा। ये देखो असम का बंदा, देखो वो भूसली जैसा आदमी है, खतरा। एक बार में खत्म कर देता है भूसली। असम का भूसली जैसा सही नहीं जा। ओए मेरे को देख के हंस रहा ही नहीं है। वो देखो मेरे को देख देख के क्या हंस रहा है। यू